लोग ये डिस्क पैड भी चेंज कर रहे हैं, क्योंकि ये देखो ये कम्प्लीटली नए वाले डिस्क पैड्स डालने जा रहे हैं। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि पल्सर में जो रियर डिस्क ब्रेक रहता है उसमें अगर कोई भी इशू रहता है, यानी कि ये वाला जो रियर डिस्क ब्रेक रहता है जो पीछे वाले इसमें रहता है आपका पल्सर 220 में, ये अगर जाम वगैरह आ जाता है, यानी कि लग नहीं रहता है या फिर अंदर नहीं खींचता है, तो इसको आप लोग कैसे सही कर सकते हो। या फिर इसमें ओरिंग भी रहता है और एक पिस्टन भी रहता है, वो अगर जाम हो जाता है तो इसको आप लोग कैसे सही कर सकते हो, वो आज मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना।
हम लोग सो गाइस अभी हम लोग ये डिस्क पैड से चेंज कर रहे हैं, क्योंकि ये देखो ये कम्प्लीटली ये देख लो गाइस, नए वाले डिस्क पैड्स डालने जा रहे हैं और पुराने जो डिस्क पैड्स है वो कम्प्लीटली ख़राब हो चुके थे, जल चुके थे। हालांकि इसकी स्टोरी मैं आपको एक बार सुनाऊंगा। ये इंस्टॉल होने जा रहा है। सो गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि हमने क्या क्या वगैरह चेंज किया है। तो आइए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। ये यहाँ पे जो मास्टर सिलेंडर है पीछे रियर मतलब पिछले वाले डिस्क ब्रेक का, तो ये हमने एक चेंज किया है। इसी की वजह से वो जो फ्लूइड है वो पंप आउट नहीं हो रहा था और पीछे ब्लॉकेज हो रहा था, ठीक है। तो ये एक चेंज किया है और बाकी यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं था। इसके वजह से यहाँ पे ऑयल नहीं पहुँच रही थी और उसका कुछ प्रॉब्लम आ रहा था, और इसके वजह से पहले हमारे जो डिस्क ये पैड्स है ये गर्म होके ख़राब हो चुके थे, तो इसलिए ये भी हमको चेंज करने पड़े और ये भी हमने चेंज किए हैं दोनों। तो कुल मिला के ऐसा कुछ सीन था, तो ये हमने चेंज किया है और अभी देखो गियर में है फ़िलहाल, लेकिन स्मूथ है, ठीक है। तो ये अभी हमारा हो चुका है। तो गाइज़ अभी इस वीडियो के बारे में अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी ये वीडियो कैसी लगे मुझे बताना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।